फनी वीडियो बनाते हैं और फनी साउंड इफेक्ट नहीं है, तो दिखाते हैं आप लोग। भाई बहुत मुश्किल से मिलता है, तो जाके लाइक फॉलो जरूर करें। 10 वाला बिस्कुट का पैकेट कितने का है जी? कौन है तू? मैं बाबा टिल्लू। इधर को देख के बात कर भाई, जब 10 वाला है तो 10 वाला ही है। तो भाई पूछना तो पड़ेगा ना। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? चलो गर्मी हो रही तुम्हारा। अरे रुक जा, कोई बात नहीं। रुक जा इधर को। बाप रे, अमेरिका क्या कहता था, क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें